हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि नई कार लेना हर किसी का सपना होता है, लेकिन डिलीवरी के समय एक छोटी सी लापरवाही आपको बाद में बड़ी प्रॉब्लम दे सकती है। इसलिए आज मैं आपको बताऊंगा पीडीआई यानी प्री डिलीवरी इंस्पेक्शन कैसे करें, ताकि आपकी कार बिल्कुल परफेक्ट हालत में आपके घर आए। तो वीडियो को पूरा देखना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।